आज रजब के आखिरी जुमा के दिन आखिरी मौका ये तीन काम ज़रूर कर लेना आपकी हर दुआ कबूल होगी आपकी हर हाजत पूरी होगी अल्लाह ताला से जो मांगोगे मुँह से निकली हर बात आपकी पूरी हो जाएगी अल्लाह के वास्ते ये मौका आज ज़ाया मत करना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माह रजब का ये जुमा है और आखिरी मुबारक का दिन आ चुका है जिसका मैंने बड़ी शिद्दत से इंतज़ार किया आज माह रजब की तेईस तारीख चौथा और आखिरी जुमातुल मुबारक के दिन जो शख्स ये तीन काम कर लेता है इसी जुमा नसीब बदल जाएगा माह रजब का यह जुमा साल में सिर्फ एक बार आता है और इस आखिरी जुमे के दिन जो शख्स ये तीन काम कर लेता है इसकी हर हाजत पूरी होती है उसे दौलत उसी वक्त मिल जाती है जो शख्स हर तरह की मुसीबत परेशानी से बचना चाहता है अगला पूरा साल हर कदम पर कामयाबी को अपनी खुली आंखों से देखना चाहता है वो आज माह रजब के इस जुमे के दिन ये तीन काम करके देख ले क्योंकि आज रजब का वो मुबारक दिन आ चुका है वो मुबारक जुमा आ चुका है जिसका हर किसी को बेसब्री से इंतज़ार था रजब के इस जुमे के दिन ये तीन काम बताए गए तरीक़े के मुताबिक कर लो अल्लाह हर मकसद में कामयाबी देगा बैठे बैठे बंद तालों को खोल देगा जो शख्स किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हो सका जो कहता है मेरी दुआ कबूल नहीं होती जो कहता है मैं वजाइफ पढ़ पढ़ कर थक गया हूँ लेकिन मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो मेरे तमाम बहने भाई आज माह रजब तेईस तारीख को जुम्मत मुबारक के दिन सिर्फ ये तीन काम करके देख लो ये तीन काम करते ही इस बंदे की हर दुआ कबूल हो जाएगी हर हाजत गैब से पूरी होगी दोस्तों याद रखें ये मौका साल में सिर्फ एक बार आना है लापरवाही नहीं करनी माहरजब की तेईस तारीख जुमे के दिन आपने इस अमल को लाजमी करना है वरना आप पूरा साल पछताएंगे काश हमने ये वजीफा कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता दोस्तों क्या ऐसा हो सकता है कि अल्लाह के कलाम में असर ना हो ऐसा कभी नहीं हो सकता मेरा मानना है कि अल्लाह के कलाम में 100 फीसद असर होता है बस कमी हमारी ज़ात के अंदर है आज अगर आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट इस वीडियो को दे दें मैं यक़ीन दिलाता हूँ कि आपका ये कीमती वक्त ज़ाया नहीं जाएगा छोटी सी वीडियो है आपने करना सिर्फ़ ये है कि आपने इस वीडियो को एक बार मुकम्मल देखना है वजीफा पढ़ने का तरीका भी समझ आ जाएगा वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह से फिर मांगना भी आ जाएगा इसलिए आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी तमाम दोस्तों तक भी इस वीडियो को दे दें ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ेद हो सकें और दूसरी बात कोशिश करें कि इस अमल को हरगिज़ ना छोड़ें इस अमल को लाजमी करें मेरी कोशिश है कि आज आप में से कोई शख्स भी इन तीन छोटे छोटे अमाल से महरूम ना रहे कोई शख्स भी इस वजीफे को ना छोड़े क्योंकि यह वजीफा इतना ताकतवर है इतना मुजरब है कि मकसद जितना मर्जी बड़ा हो पूरा होकर रहता है जो शख्स कहता है कि मेरी नामुमकिन हजात हैं मेरी ख्वाहिशात नामुमकिन हैं जो शख्स कहता है कि मैं दर दर की ठोकरों से तंग आ चुका हूँ तो फिर आज ये तीन काम कर लो जो शख्स कहता है कि मुझे वज़ाइफ़ का फ़ायदा नहीं होता वो आज मेरे कहने पर माह रजब के इस जुमे के दिन एक बार ये वजीफा कर ले आज आपने ये तीन छोटे छोटे अमाल पढ़ने हैं और अल्लाह करीम से हाथ उठा कर रो रो कर मांगना है अल्लाह वाले फरमाते हैं ये वजीफा इतना ताकतवर है कि रजब के जुमा के दिन ये वजीफा पढ़ते दुनान ही तकदीर बदल जाती है और बाद ओकात बंदा वजीफा पढ़ ही रहा होता है इस पर रहमतें बरकतें बरसना शुरू हो जाती हैं और बाजात इंसान अल्लाह करीम से जिस मकसद की नीयत करके बैठता है तो मुसल्लाह छोड़ने से पहले पहले उसकी हर हाजत पूरी हो जाती है आज ये मौका किसी सूरत भी ज़ाया मत करना क्योंकि यह मौका साल में सिर्फ एक बार आता है ये मौका नसीब वालों को मिलता है और फिर ये वजीफ़ा पढ़ कर अल्लाह करीम से जो मांगता है जितना मांगता है जैसा मांगता है फौरी तौर पर उसकी हाजत अल्लाह करीम पूरी कर देता है जिसको अर्जेंट पैसों की जरूरत हो जिस शख्स को रातों रात अमीर होना हो तो आज माह रजब के जुमा के दिन ये ताकतवर वजीफा जो मैं आपके हवाले कर रहा हूँ नाज्रीन जुमे तो बहुत से आएंगे लेकिन माह रजब का ये जुमा आखिरी जुमबारक तो साल में सिर्फ एक बार आता है और आज इन कबूलीत की घड़ियों को ज़ाया मत करो इनसे फ़ायदा उठा लो नाज्रिन वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के वजीफ़े की तरफ चलते हैं लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि ऐसी बहुत सी इस्लामिक वीडियोस और वज़ाइफ़ मैं आपको डेली बेसिस आपको शेयर करता रहूँगा ताकि आप इनसे फ़ायदा हासिल कर सकें अब अमल क्या है आज महर जब की तेईस तरीख़ जुम्मे का दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए बावज़ु मसल्ले पर बैठ कर सबसे पहले अल्लाह के हबीब स मुबारक पर तीन बार या सात बार या ग्यारह मरतबा दरूद पढ़ें दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं आप सलील्हु वसलम पढ़ लें सलील्हुला मोहम्मद पढ़ लें या आप नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें यह तो हर एक को आता होगा और हम नमाज़ में भी पढ़ते हैं वैसे भी दरूद इब्राहिमी की जो बरकत है जो फ़जीलत है बहुत ज़्यादा है इसलिए कोशिश करें कि नमाज़ वाला द्रूद इब्राहिमी ही पढ़ें क्योंकि इससे वजीफे में ज़्यादा बरकत पड़ती है और इसके असरात ज़्यादा हो जाते हैं नाजरीन द्रूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने ख़ास मकसद की नीयत करनी है मकसद आपका ख़ास हो आम हो उसकी नीयत ज़रूर करनी है और हर इंसान की नीयत अलग है हर इंसान की हाजत अलग है जिसको जो चाहिए आज रब से मांग लो आज तकदीर बदलने का जुमा आ चुका है नसीब को खोलने वाला जुमा आ चुका है आज हर नामुमकिन को मुमकिन में बदलने वाला जुमा आ चुका है मकसद जितना मर्जी बड़ा हो आज रब करीम से मांग लेना अल्फाज में मांगिएगा आप नया घर चाहते हैं घर मांग लें गाड़ी चाहते हैं गाड़ी मांग लें दौलत शोहरत लव मैरिज करना चाहते हैं तो मनपसंद शख्स को मांग लें अपने तमाम मकासद की नीयत करने के बाद आपने एक बार आऊजब्लिन्य बसमीम पढ़ कर वजीफ़े का आगाज़ करना है नाजरीन जिस काम के शुरू में तऊज़ तस्मिया पढ़ लिया जाता है इसमें बरकत होती है इसमें खैर ही खैर होती है और अल्लाह की तरफ से सलामती होती है जब आपने अपने तमाम मकाद की नीयत कर ली आपने आउज़ बिल्ला बसमिल्ला पढ़ लिया तो अब आपने फ़ौरी तौर पर अपनी आँखों को बंद करना है और पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ अपने मकसद को जहन में रखना है और मसल्ले पर बैठे रहना है नाज़रीन आज के दिन जो पहला वजीफ़ा आपने पढ़ना है वो वजीफा रब्बे करीम के सफ़ाती नामों का वजीफा है वो शफाती नाम है या वाबू या रज़ाकु या वब रब करीम का सफाती नाम है जो एक रात में हर हाजत को पूरा करता है या वाबी रब का सफाती नाम है जो हर नामुमकिन को मुमकिन में बदल देता है या रज़ा का मतलब है आ रिज़ देने वाले अगर आप भी अल्लाह की बेनियादी से माला माल होना चाहते हैं अगर आप भी रिज्क और दौलत के ख़जाने लूटना चाहते हैं अगर आप भी नस्लों को आबाद देखना चाहते हैं तो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज रजब के इस जुमा के दिन या वहाबू या रजाकू का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़कर देख लीजिएगा मेरा रब दौलत के ख़जाने लगा देगा मेरा रब आपकी नस्लों को आबाद कर देगा मेरा रब आने वाली मुश्किल परेशानियों का गैब से खात्मा फरमा देगा आपने या वहाबू या रज़ाकू को कितनी तदाद में किस तरह पढ़ना है तवज्जो से सुन लीजिएगा या वबू या रज़ाकू एक हो गया या वबू या रज़ाकू दो हो गया या वबू या रज़ाकू तीन हो गया इस तरह आपने हाथ की उंगलियों पर या तस्वीर के दानों पर सिर्फ और सिर्फ़ इसको ग्यारह बार पढ़ना है ग्यारह मरतबा या वबू या रज़ाकू पढ़ते दौरान आपने अल्लाह करीम से दुआ ज़रूर मांगनी है यानी कि जो भी आपका मकसद है उसको जहन में ज़रूर रखना है इसको पढ़ते दौरान आप अल्लाह करीन से हाथ फिला मांगें आंखों में आंसू लेकर मांगें या वहाब या रज़ाकू को ग्यारह बार पढ़ते ही आपने अल्लाह को राज़ी कर लिया आपकी तमाम नामुमकिन हजात नामुमकिन परेशानियाँ नामुमकिन हजात एक रात में पूरी मेरा रब कर देगा पहले नंबर पर आपने पढ़ा या वहाबू या रजाकू अब आपने फ़ौरी तौर पर दूसरे नंबर पर एक काम करना है जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है वो वजीफ़ा एक ऐसी कुरानी सूरत है जिसे सिर्फ़ तीन बार पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का स्वाब मिलता है और अल्लाह फरमाता है कि जिसकी नेकियाँ ज़्यादा होती हैं मैं उस बंदे से राज़ी हो जाता हूँ और आज अगर कोई बंदा जो शख्स अल्लाह का लाडला बनना चाहता है जो शख्स अल्लाह के करीब होना चाहता है जो शख्स अल्लाह से अपनी हर बात को मनवाना चाहता है अपनी पसंद का नसीब तकदीर लिखवाना चाहता है वो आज ये कुरानी सूरत यानी कि सर अखलास को पढ़ ले दोस्तों याद रखें सुरु अखलास को एक बार पढ़ने से एक तिहाई कुरान मजीद का स्वाब मिलता है और तीन बार इखलास पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का स्वाब मिलता है सर अखलास ये है तो फ़रमाए बसमी कुल्अल अहद वलम वलम अल्लासमद अहद आपने शुरस को बहुत बार पढ़ा होगा लेकिन आज माह रजब के इस जुमे के दिन भी मेरे कहने के मुताबिक तीन बार पढ़ कर देख लीजिए एक एक बात को आपको समझा रहा हूँ यानी अल्लाह एक है अल्लाह बेनियाज है ना वो किसी का बाप है ना वो किसी का बेटा है उसका कोई हम सफ़र नहीं अल्लाह फरमाता है जो बंदा अल्लाह की वहदानियत को बयान करता है मैं इसके लिए सात आसमानों और सात ज़मीनों के ख़जानों के मुँह खोल देता हूँ और तीन बार बाखलास को पढ़ते दुनान आपने किसी से बात नहीं करनी आपसे ना ही कोई बात करेगा अगर इसमें कोई गलती कुताही हो गई तो आप एक पुरान मजीद के शवाब से महरूम रह जाएंगे और जिसने तवज्जो के साथ ध्यान के साथ सिर्फ तीन बार बाखलास को मेरे बताए गए तरीके से पढ़ लिया तो इन आज जुमा के दिन ही उसका नसीब बदल जाएगा प्यारे दोस्तों आज मुबारक के दिन आपको वो अमाल बता रहा हूँ कि आज तक इसको जिस शख्स ने भी पढ़ा है अल्लाह करीम ने दिनों के अंदर उसके हालात बदल दिए हैं वो अमीर हो गया है उसको हर चीज़ मिल गई है जो उसने चाहा है आपने सुरुज अखलास को तीन बार बताए गए तरीके के पढ़ने के बाद आज का तीसरा और आखिरी वजीफा जो आपने करना है जिसके बगैर यह अमल नामुकम्मल है आपने तीसरे नंबर पर पढ़ना है लाहौला वकूवत इल्ला बिल्ला ये मैं गारंटी वाला अमल बता रहा हूँ आप यकीन कीजिएगा जो शख्स चाहता है कि उसकी हर नामुमकिन हाजत मुमकिन हो जाए जो शख्स चाहता है कि वह जल्द कामयाब हो जाए जिस बेटी का रिश्ता नहीं होता अपने रोशन नसीब के लिए पढ़ ले जिस बेटे को रोज़गार नहीं मिलता नौकरी की तलाश के लिए पढ़ ले कारोबार में बरकत के लिए पढ़ ले और जो कोई भी मनपसंद शादी यानी कि लव मैरिज करना चाहता है वो अपने मनपसंद शख्स के लिए ये पढ़ ले ये काम आपने जुमा के दिन करना है अगर आप जुमा के दिन नहीं कर सके तो आप हफ्ता एतवार को भी ये कर सकते हैं लेकिन जुमा के दिन करें वो जो कुछ आपको कई सालों से नहीं मिल सका आज तेईस रजब जुमा के दिन यह काम मेरे बताए गए तरीक़े के मुताबिक मेरी बताए गई तदाद के मुताबिक पढ़ लें आपको इन बहुत ही फ़ायदा होगा प्यारे दोस्तों वाला कुवत इल्ला बिल्ला को आपने हाथ की उंगलियों पर या तस्बी के दानों पर सिर्फ और सिर्फ इक्कीस बार पढ़ना है इक्कीस बार पढ़ते साथ ही ये आज का वजीफ़ा मुकम्मल हो जाएगा और मेरा रब आपकी झोलियाँ अभी से भरना शुरू कर देगा मेरा रब ये वजीफा पढ़ते साथ ही फरिश्तों की ड्यूटियाँ लगा देगा जो आपको सारा साल रिस्क देते रहेंगे और जो भी आपकी हाजत होगी जो कुछ भी आपने रब से मांगा होगा मेरा रब अपने फरिश्तों को हुक्म देगा और वो आपको मिल जाएगा प्यारे दोस्तों मैं आपसे हाथ जोड़कर कहता हूँ कि अपने गुनाहों की तोबा करें जब तक दिल को सुकून ना मिले बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तोबा करते रहें क्योंकि मेरा रब रहीम है मेरा रब मुआफ़ करने वाला है और जब मेरा रब किसी को माफ़ कर देता है तो समझ लो उसकी दुनिया भी संवर गई उसकी आखिरत भी संवर गई इसलिए आज का ये वजीफ़ा एक बार ज़रूर कीजिएगा और इस वजीफे को करके अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर भी कीजिएगा और ये सदका जारिया होगा क्योंकि जो भी ये वीडियो सुनेगा देखेगा वो भी अपनी किस्मत को बदल सकेगा अल्लाह ताला हम सब का और नासिर हो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़